पोर्तुगाल आणि स्लोवाकियाच्या दौऱ्यासाठी राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू पोर्तुगालची राजधानी लिझबन इथं पोहोचल्या आहेत आपल्या दौऱ्याच्या पहिल्या टप्प्यात त्या आज पोर्तुगालचे राष्ट्राध्यक्ष मार्सेलो रेबेलो डी सौसा यांची भेट घेऊन शिष्टमंडळस्तरीय चर्चा करतील त्या पोर्तुगालचे पंतप्रधान आणि राष्ट्रीय संसदेच्या अध्यक्षांची भेट घेणार आहेत गेल्या सत्तावीस वर्षांमधली भारताच्या राष्ट्रपतींची ही पहिली पोर्तुगाल भेट आहे यह भेटीम्भ भारता पुर्तुगा सोबा संबंधा नवी चालना मिल रपति चा दौर बाबी भारत पुर्तुगा मध्य राजदूत पुनीत आर कुंडल अधिक दिली। इस वर्ष में हम भारत पुर्तगाल के राजनयिक संबंधों के पुनर्स्थापन की स्वर्ण जयंती मना रहे हैं वी आर इयर्स उस उपलक्ष्य में भारत के भारत के राष्ट्रपति यहां पधार रही हैं पिछले वर्ष प्रधानमंत्री मोदी और प्रधानमंत्री लुइस मोन्टेग्रो जो पुर्तगाल के प्रधानमंत्री हैं ये ब्राजील में जी ट्वेंटी के मार्जिन पे मिले थे वहां ये निर्णय लिया गया था कि इस वर्ष को खास तौर पे मनाया जाएगा लेकिन इस वर्ष की जो सबसे जो आइसिंग ऑन द केक जिसको कह सकते हैं वो राष्ट्रपति जी की जो ये यात्रा है वो रहेगी तो आप देख सकते हैं कि 27 वर्ष के अंतर के बाद भारत के राष्ट्रपति यहां आ रही हैं। वी हैव मल्टी डायमेंशनल रिलेशनशिप इट इज रूटेड इन हिस्ट्री जिसको हम कह सकते हैं बहुमुखी संबंध जो कि इतिहास में निहित है सो so, इसमें कहने में कोई एतराज नहीं है कि भारत और पुर्तगाल के संबंध पांच से अधिक साल पुराने हैं यह दौरा दरमियान राष्ट्रपति राधाकृष्ण मंदिराल भेट देना सद्भाग्य आहे की प्रेसिडेंट पे आएगी और ये मंदिर में आके वो आरती स्लोवाकिया दौऱ्यात राष्ट्रपती स्लोवाकियाचे अध्यक्ष आणि पंतप्रधानांसमवेत द्विपक्षीय बैठका घेतील गेल्या एकोणतीस वर्षांमधील भारताच्या राष्ट्रपतींची ही पहिली स्लोवाकिया भेट असणार आहे या भेटीमुळे भारताला स्लोवाकियासोबतचे संबंध दृढ करण्यासोबत त्यांचा विस्तार करण्याची संधी मिळणार आहे